हाय दोस्तों, आज फिर एक नया प्रॉब्लम आ गया। प्रॉब्लम क्या, जैसे स्टार्ट करते हैं टक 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 आवाज़ होता है। गाड़ी में पिकअप भी नहीं है बिल्कुल। तो हम बोले क्लास प्लेट डालना पड़ेगा, जो भी साउंड है निकल जाएगा। तो ध्यान से सुनिए, साउंड इसका टक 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 करेगा। तो फिर चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साइड में बेल आई घंटी मिलेगा, उसको प्रेस कीजिएगा, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालूँ चैनल में आपका नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहे। तो फिर देखिए टक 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 जो साउंड सुनाई थे, ध्यान से सुनिए। हम कोशिश करेंगे करीब 1 मिनट स्टार्ट करके रखेंगे इसको, ठीक है ना। और हम इसमें सिलेंडर में पिस्टन दिखाई देता है ना वेट का ऊपर से, तो यहीं से हम मोबाइल के अंदर ऑयल घुसा दिए ताकि रिंग पिस्टन सीज ना हो जाए। तो देखिए इसका साउंड, ये क्लास प्लेट हम लोग डालेंगे, इसमें हम लिख दे 350 350। तो साउंड सुनिए, टक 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 कर रहा है। ऐसा अगर हम गियर भी डाल देंगे गाड़ी चलेगा भी, ज़्यादा दूर नहीं चलेगा, 1-2 किलोमीटर चलेगा, तब पिस्टन पे सीज होने का खतरा होगा। अगर ऑयल कैन लेके जाएंगे तो सीज नहीं होगा। कभी कभी क्या होगा, ऑयल हम डाल देंगे। वेट को अभी देखिए, वेट निकाल दे, अभी स्टार्ट करते, बिल्कुल स्टार्ट हो गया, करते। तो फिर देखिए ऐसा हम ये करते, एक क्लास प्लेट देखे जल चुका है, ठीक है ना। तो हम नया वाला डाल दे क्लास प्लेट, डालने के बाद स्टार्ट किया हम। तो फिर साउंड देखे लाइन में आ गया, बिल्कुल साउंड सही हो गया, सो कर रहा है। तो हम लोग अभी फटाफट से फिट कर लेते इसको, ठीक है ना। फिर वेट का जो नाट होता है ना, वेट का नाट थोड़ा लूज था, इसलिए टक टक साउंड। ऑयल गैस को फंसा लेते ताकि सब बोल सब अंदर में ना घुसे। तो फटाफट से टाइट कर लेते। तो इंजन ऑयल फिर है ना पुराना वाला डालेंगे, जिनका बाइक है उन्होंने बोला वही पुराना वाला डाल दो, कुछ दिन पहले चेंज किए थे। तो फटाफट से हम लोग 2 आदमी लग गए ताकि जल्दी हो जाए फिर, ठीक है ना। चलो इधर हम टाइट कर लेते हैं फटाफट से। तो बाहर में बारिश भी हो रहा है कुछ दिन से, करीब 2 मिनट 4 मिनट होता है, बंद हो जाता है। फुल टाइट हो गया इधर। तो फिर देखिए इसका साउंड बिल्कुल सही। ये जो देखिए हाफ लीटर का तेल का जो बत्तर है भाई भी संग होता है। तो रेंज सब हम लोग उठा लेते, ठीक है ना। और इसमें क्या करते हैं, डीजल से पहले जो इंजन ऑयल लग गया तो पहले डीजल मार लेते, तब फिर पानी मार के सफाई कर लेते, ठीक है ना। तो फिर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा आप लोग को तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा चैनल को। तो फिर देखिए साउंड बिल्कुल सही हो गया। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट।